हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। सर दर्द, पुराना सर दर्द और माइग्रेन का सर दर्द, ये बहुत भयंकर सर दर्द होता है। जैसे हथौड़े बज रहे हैं इतना सर दर्द होता है। असहनीय होता है, लाइट से भी होता है और शोर से भी होता है, नॉइस से भी होता है। इसका परमानेंट इलाज आयुर्वेद में बहुत अच्छा है। नुस्खा नोट करें। पका हुआ नारियल, सूखा नारियल जिसको खोपा कहते हैं, उसको आधे हिस्से में मिलता है। दो कटे हुए दो हिस्से होते हैं, उसको खोपा कहते हैं। गोले के 2 हिस्से, तो आपने गोले के 2 हिस्से लेने हैं। अंदर से देख लेना है सफ़ेद रंग का हो, बहुत डार्क ब्राउन या काला ना हो, पुराना ना हो। एक हिस्से को लेना है, छोटी छोटी कतलियाँ चाकू से करके मिक्सी के ग्राइंडर जार में डाल देना है। और मिक्सी को चलाकर उसका पाउडर दरदरा पीस लेना है। पाउडर तो नहीं बनेगा, धीरे धीरे दरदरा पीस लेना है और एक दूसरे बर्तन में निकाल लेना है। अब दूसरी चीज़, खसखस, 2 चम्मच उसके अंदर खसखस मिला लेनी है। जो आपने पीसा है नारियल का, खोपे का पाउडर कह लो, उसके अंदर खसखस मिला लेनी है। तीसरी चीज़ लेनी है 4-5 बादाम, उनको भी पीस लेना है मिक्सी में और सारे मिश्रण को एक जगह कर लेना है। अब मिक्सी में लास्ट चीज़ रह गई सौंफ, 4 चम्मच और 3-4 काली मिर्च। इन सब को अच्छी तरह पीस लें। इस मिश्रण को एक बार फिर मिक्सी में डालकर सारे को मिक्स कर लें, मिक्सी चलाकर, और फिर एक पतीले में लें ताकि दूध उबाला जा सके। एक पतीले में लें और उसमें आधे से पौना गिलास दूध लें। 1 गिलास पी सकते हो तो 1 गिलास ले लें और धीमी आंच पर पकने दें। ये सारा मिश्रण दूध में मिला दें, बिल्कुल धीमी आंच रहे, पकने दें। जब दूध आधा रह जाए तो उतार कर, छानने की ज़रूरत नहीं है, उतार कर पी लें। धीरे धीरे करके पिएं। आजकल सर्दियां हैं, थोड़ा गुनगुने से भी गर्म पी सकते हैं। गर्मियों में पीने का और इस नुस्खे का अलग से वीडियो बनाऊंगा, आपकी सेवा में हाजिर करूंगा। ये पुराने से पुराने सर दर्द को रोकता है, माइग्रेन को रोकता है। हाँ, इसको लेना पड़ेगा कम से कम 15 दिन और रात को सोते वक्त लेना है। ये मात्रा बड़ों के लिए है। 4 साल से 14-15 साल के बच्चों के लिए आधी मात्रा कर देनी है। नुस्खा बहुत कामयाब है, आजमा कर देखें। रात को सोते वक्त मीठा करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत टेस्टी होता है। इसके और भी बहुत सारे गुण हैं, जैसे पुरुषत्व शक्ति यानी मर्दाना शक्ति को बढ़ाता है, ताकत देता है, शरीर को थकान नहीं होने देता, हष्ट पुष्ट रखता है। तो इस नुस्खे को अपने दोस्तों तक, रिश्तेदारों तक, सबको शेयर करें। ये स्त्री पुरुष सब, बच्चे सब ले सकते हैं। एक ख्याल रखने वाली बात है, ध्यान रखना है कि गर्भवती स्त्री को गरम गरम नहीं पिलाना। दूध को ठंडा कोसा रहे तभी पिलाना है, क्योंकि गर्म चीज़ें गर्भवती स्त्री को नहीं देनी चाहिए। धन्यवाद।